દીવના દરિયાના બીચોની સ્વચ્છતાની સેવા 2023 અભિયાન હેઠળ સ્વચ્છતા ઝુંબેશ હાથ ધરાઈ। ભારતના યશસ્વી વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ મોદીના સ્વચ્છ અને સ્વસ્થ ભારતના સ્વપ્નને સાકાર કરવા માટે સમગ્ર દેશમાં સ્વચ્છતાની સેવા અભિયાન ચલાવવામાં આવી રહેલ છે અને 15મી સપ્ટેમ્બરથી 2 ઓક્ટોબર 2023 દરમિયાન સ્વચ્છતા પખવાડિયાની ઉજવણી કરવામાં આવી રહેલ છે। આ વર્ષે આ અભિયાનની થીમ છે કચરા મુક્ત ભારત। આ કાર્યક્રમમાં समग्र देशनी जेम केन्द्र शासित प्रदेश दीव मुकामे पण दादरा अने नगर हवेली तेमज दमण दीव अने लक्षद्वीपना प्रशासक प्रफुल्लभाई पटेलना मार्गदर्शन हेठळ दीव प्रशासन द्वारा 1 ऑक्टोबर 2023 रोज सवारे 10 वाग्याथी दीवना घोगला मीठाबावा अने वणाकबारा गोमती माता बीचमा 1 तारीख 1 कलाक साथे एक साथ महाश्रमदानना सूत्र साथे स्वच्छता झुंबेश हाथ धरवामां आवी हती। आ अभियान में दीवना तमाम समुदायों चूंटायेला जनप्रतिनिधिओ अधिकारीगण सरकारी कर्मचारीगण अने सामान्य नागरिकोनी संपूर्ण लोकभागीदारी साथे व्यापक स्वच्छता अभियान हाथ धरवामां आव्युं हतुं। स्वच्छता माटेनी आ झुंबेशमां उपस्थित सर्वे पोतानी भागीदारी सुनिश्चित करीने 1 कलाक उत्साहभेर श्रमदान कर्युं हतुं। नोंधनीय वात छे के स्वच्छता ही सेवा 2023 अभियान अंतर्गत कार्यक्रमनो नोडल ऑफिसर दीव अधिक जिला कलेक्टर डॉक्टर विवेक कुमारना नेतृत्व में दीवना गोगला मीठाबावा विस्तार में दीव जिला कलेक्टर भानुप्रभा पुलिस अधीक्षक फूल जेले पीयूष निराकर दीव जिला पंचायत प्रमुख रामजीभाई भीखा बामणिया दीव नगरपालिका प्रमुख हेमलताबाई रामा उपप्रमुख हरीश कापड़िया तथा काउंसिलरो तेज रीते वणाकबारा गोमती माता बीच मुकामे नोडल ऑफिसर दीवना डेप्यूटी कलेक्टर शिवम मिश्राना नेतृत्व में दीव एसडीपीओ संदीप कुमार रुपेला मामलतदार धर्मेश दमणिया दीव जिला पंचायतना उपप्रमुख लक्ष्मीबाई मोहन सभ्य एडवोकेट नानजी बारिया सविताबेन कांति जोलावाड़ी ग्राम पंचायतना सरपंच मनीषाबेन संजय वाजा सहित चूंटायेला जनप्रतिनिधिओ विविध विभागना अधिकारीगण कर्मचारीगण सीआईएसएफना जवानों दीव पुलिसना जवानों पंचायत सेक्रेटरी तथा स्टाफ समाजना पटेलों अने आगेवान भाईओ सेल्फ हेल्प ग्रुपना महिलाओं होटल स्टाफ सारा कॉलेजना विद्यार्थीओ आंगणवाड़ी वर्करो माछीमार भाईओ वगैरे बहुरी संख्या में श्रमदान करीने दीवना दरियाई बीचोने प्लास्टिक मुक्त करवा संकल्प लईने बीच सफाई अभियान में पोतानुं योगदान आप्युं। ब्यूरो रिपोर्ट ZSTV दीव।